इतना बड़ा प्लेन हवा में टिकता कैसे है? इसका इंजन रॉकेट जैसा काम करता है। एरोप्लेन का इंजन पेट्रोल से प्लेन को आगे नहीं धकेलता, ये हवा से काम करता है। इंजन आगे से हवा को खींचता है, अंदर वो हवा बहुत ज्यादा कंप्रेस होती है, फिर उसमें फ्यूल जलता है और हवा पीछे से रॉकेट की तरह बाहर निकलती है। फिजिक्स का रूल सिंपल है, जितनी जोर से हवा पीछे निकलेगी प्लेन उतनी ही तेज आगे जाएगा। इसीलिए प्लेन उड़ता है। ना जादू ना मैजिक, सिर्फ साइंस।